रील स्क्रॉल करते हो या किसी की पोस्ट वीडियो देखते हो तो आपको इंस्टाग्राम पर साउंड आता ही नहीं है, आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसको कैसे सॉल्व करें। सबसे पहले आपको देखो यहाँ मैं दिखा देता हूँ। इस तरीके से आप कोई भी देख सकते हो। जैसे आप कुछ साउंड भी ओपन करते हो तो आपको यहाँ बिल्कुल भी साउंड नज़र नहीं आता है। तो आप यहाँ कैसा करेंगे सही कि आपको यहाँ से सारी आवाज़ आ जाए अपनी वीडियो की, जो भी रील्स देखते हो या कोई भी पोस्ट देखते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आ जाना अपने प्रोफाइल में। सबसे पहले प्रोफाइल में आने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, ऊपर 3 डॉट के आइकन पर क्लिक करना है। देन इसके बाद आपको यह काफ़ी ज़्यादा सेटिंग्स मिल जाती है। तो आपको क्या करना है, ऊपर आपको लिखना है इस तरीके से, देख सकते हो हेल्प। इस तरीके से हेल्प लिखोगे तो आपको यह देखो यह ऑप्शन मिल जाएंगे काफ़ी सारे। तो आप यह हेल्प पे क्लिक कर सकते हो। जैसे आप हेल्प पे क्लिक करोगे तो ऊपर में ही आपको एक ऑप्शन मिलता है, देख सकते हो अकाउंट स्टेटस का। इस पर क्लिक करना है। आपके इसमें सारे ग्रीन टिक बता रहे, मतलब आपका ऐसे सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर एक आधा कुछ भी होता है तो थोड़ा बहुत, तो आपको उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो आपको यहाँ क्या करना है, एक रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे क्लिक करके आपको ऐसे इसे बंद करना है। रिपोर्ट प्रॉब्लम पे क्लिक करना है। देन नीचे डोंट इंक्लूड कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको यहाँ क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेना है। जो भी आपको साउंड नहीं दिख रहा है उसको ले सकते हो, आपको एक आधी रील का। उसके बाद आपको मैं जो आपको बता रहा हूँ ना, इसको आपको लिखना है। देख सकते हो मैं क्या लिख के बता रहा हूँ आपको, यहाँ देख सकते हो मैं लिखता हूँ। यार जैसे मैंने लिखा, देखो हाई डियर टीम प्लीज चेक माई प्रॉब्लम इन माई अकाउंट, नॉट साउंड कम इन पोस्ट एंड रील्स वीडियो, सो प्लीज सॉल्व दिस प्रॉब्लम। एंड आपकी जो आईडी है या डाल सकते हो या आपको यहाँ डायरेक्टली सेंड करना है। इस तरीके से देख सकते हो मैंने सेंड कर दिया। अब कुछ देर में ये प्रॉब्लम का जल्दी से सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, ऑटोमेटिकली सॉल्व भी हो जाता है। अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको क्या करना है, आपको ऐसे ऐसे बैक करना है। आपको डायरेक्टली अपने इंस्टाग्राम को इस तरीके से क्लिक करके आई बटन पे क्लिक करना है। देन सबसे पहले फोर्स स्टॉप मार लेना है और उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके इसका स्टोरेज यूजेज में क्लियर कैचे करना है। अब या क्लियर डाटा भी कर सकते हो, बट आपको अपना क्या करना है, या आईडी पासवर्ड आपको याद होना चाहिए, वो सब ऐसे डिलीट हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा अपने इंस्टाग्राम से। उसके बाद आपको इस तरीके से कर लिया, इसको हटा देना है यहाँ से। और आपको ऐसे क्या करना है, अब यहाँ से अपने प्ले स्टोर में जाके अपने सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अपने इंस्टाग्राम को आपको इस तरीके से सर्च करना है। इंस्टाग्राम सर्च कर लोगे तो आपको देन पहले में ही ऑप्शन मिल जाएगा इंस्टाग्राम का, तो उसे आप अपडेट कर सकते हो। देख सकते हो इस तरीके से आपको अपडेट का ऑप्शन मिलेगा। मेरे इसमें भी लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड है, इसलिए मुझे अपडेट नहीं बता रहा है, बट आपको ऐसे डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपडेट गिपडेट सब हो चुका है, एक बार अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, अपने इस तरीके से जो आपका मोबाइल का या दिख रहे होगा वाइब्रेट होगा या इस तरीके से साइलेंट मोड पे होगा, तो इसको आपको ऐसे क्या करना है, रिंग मोड पे लाना है इस तरीके से। और उसके बाद आपको अपना साउंड चेक करना है इस तरीके से। अपने देखो जो वॉल्यूम अप का ऑप्शन है, इसको क्लिक करके ओके पे क्लिक करके आपको सबको आपको क्या करना है, फुल पे कर देना है। या आप सेटिंग्स पे क्लिक करके आप क्या कर सकते हो, ऊपर में आपको मीडिया का ऑप्शन एकदम फुल पे रख देना है और उसके बाद इसे आपको हटा देना है। अब इतना कर दिया आपने। अब अपने इंस्टाग्राम को आपको फाइनली ओपन करना है और अपनी प्रॉब्लम को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। आपकी ऐसी साउंड आ जाएंगी रील्स की हो या कोई भी पोस्ट की हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।